कुछ ऐसे पक्षी जिसकी आवाजें सुनने के बाद आप डर के मारे भाग जाएंगे। तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दो, नहीं तो ये शेर आपको रात में काट लेगा। नंबर 1, तिहा बर्ड। इसकी आवाज को स्लो मोशन में सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज हो। नंबर 2, लाफिंग कूकाबुरा। जब ये पक्षी अपना आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है जैसे जंगल में कोई चुड़ैल जोर जोर से हंस रही हो। नंबर 3, लून। अगर रात में घर के बाहर ऐसी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि वो आवाज किसी भूत की नहीं बल्कि लून की है। नंबर 4, कीवी। इस छोटे से पक्षी की आवाज सुनकर शायद आप भी डर जाएंगे।